Hello everyone, welcome back to A1 Nursing Classes. I hope you all are doing well. So today's question of the day is, a client with the diagnosis of asthma is admitted to the hospital with respiratory distress. Which type of adventitious lung sounds would the nurse expect to hear when performing a respiratory assessment on this client? So the options are: number 1 is stridor, 2 crackles, 3 wheezing, 4 diminished lung sound. So I will give you 10 seconds and you have to write your answer in the comment section. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. So the correct answer is number 3, wheezing. So let us see. आई नो ये सबको पता है कि अस्थमा में क्या होता है, विजिंग है, ये सबने रटा हुआ है, बट आपको ये कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि ये होता क्या है, किन कंडीशंस में ये सारा एडवेंटिशियस लंग साउंड मिलता है. दीज एडवेंटिशियस लंग साउंड्स आर नॉट नॉर्मल लंग साउंड्स, है ना, ये सबको पता है ना. तो सबसे पहले देखो विजिंग क्या है. विजिंग आपका एक हाई पिच्ड म्यूजिकल साउंड होता है, म्यूजिकल साउंड विच इज हर्ड इन केस ऑफ अस्थमा. अस्थमा क्या है, ये एक आपका रेस्पिरेटरी कंडीशन है विच इज कैरेक्टराइज्ड बाय डिस्पनिया, जिसमें आपका डिस्पनिया होता है, व्हीजिंग एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रोंकाई. क्लियर है. सो जब भी क्या होता है, आपका ब्रोंकाई कंस्ट्रक्शन होता है, आपका एयरवे कंस्ट्रिक्ट होता है ना. और एयरवे, कंस्ट्रिक्टेड एयरवे से जब भी आपका एयर पास करेगी तो आपको एक हाई पिच्ड म्यूजिकल साउंड सुनाई देगी, जिसको हम बोलते हैं व्हीजिंग. क्लियर है. नेक्स्ट आता है आपका स्ट्राइडर. स्ट्राइडर एक हार्श साउंड होती है विच इज़ हर्ड इन द अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन. जब भी आपका अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन होगा, आपको स्ट्राइडर सुनाई देता है एंड इट इज़ अ इमरजेंसी लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन है. सो ये एक लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन है जिसमें आपको इमीडिएटली एक्शन लेना है. क्लियर है. नेक्स्ट आता है क्रैकल्स. क्रैकल साउंड आपको कब सुनाई देगी, जब भी आपका एयर जो है वो पास करेगा थ्रू सिक्रीशंस, मतलब थ्रू सिक्रीशंस या फिर एरिया फिल्ड विद फ्लूइड. मतलब आपका लंग का कोई भी एरिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा सिक्रीशन है या फिर फ्लूइड है, जब भी एयर वहाँ से पास करेगी तो आपको कौन सा साउंड सुनाई देगा, क्रैकल्स. नेक्स्ट आता है डिमिनिश्ड लंग साउंड. डिमिनिश्ड लंग साउंड कहाँ सुनती है, अगर किसी भी लंग टिश्यू में कहीं पे भी अगर आपका O2 एक्सचेंज कम हो रहा है, तो वहाँ पे आपको डिमिनिश्ड लंग साउंड सुनेंगे. क्लियर है. सो आई होप ये क्लियर होगा आपको, सारे एडवेंटिशियस लंग साउंड क्लियर हो गए. स्ट्राइडर एक हार्श साउंड होती है जो कि आपके अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन में सुनते हैं एंड इट इज़ एन एमरजेंसी लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन है, सो आपको इमीडिएटली एक्शन करना होता है. ठीक है. सेकंड क्रैकल साउंड कब सुनाई देते हैं, जब भी आपका एयर जो है पास करेगी थ्रू सिक्रेशन या फ्लूइड फिल्ड लंग से, तब आपको क्रैकल सुनेगी. या फिर सडन ओपनिंग ऑफ कोलैप्स्ड एयरवे, लाइक आपका एयरवे जो है वो कोलैप्स है और उसकी सडन ओपनिंग हो रही है, तब भी आपको क्रैकल्स सुनाई देती है. नेक्स्ट है विजिंग. हाई पिच्ड म्यूजिकल साउंड है जो कि आपका जब भी कंस्ट्रक्टेड एयरवे से आपका एयर पास होता है तब सुनाई देती है. एंड डिमिनिश्ड लंग साउंड आपको सुनाई देती है जब आपका O2 एक्सचेंज कम हो रहा होता है. आई होप दिस कंसेप्ट इज क्लियर टू यू एंड प्लीज शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स. थैंक यू सो मच.